जी बापू जी इंद्र को जीतने वाले इंद्र जीत आप इंद्र, इंद्र की बात कौन है इंद्र तो देखो दो है जी एक तो इंद्र है इंद्र राजा होता है जी देवताओं का राजा जो है उसका उसको इंद्र कहते हैं ठीक है जी तो शास्त्रों के हिसाब से उस इंद्र को बहुत करैक्टर का अच्छा नहीं बताया गया हमने भी सुना घटिया बताया गया जिनका इंद्र ही घटिया है वो देवते कैसे बढ़िया होंगे बात भी? जिनका राजा घटिया हो हुँ? वो पब्लिक कैसी होगी बढ़िया कैसी होगी तो इसलिए इंद्रजीत जो है हुँ? वो मेघनाथ का लड़का है उसने इंद्र को जीता था इंद्र को इंद्रजीत है ये इंद्र है वो इंद्रजीत है वो इंद्रजीत की इज्जत क्यों नहीं इंद्र की इज्जत क्यों ये बताओ इं, इंद्रजीत की इज्जत इं, है इंद्र की कम है इंद्रजीत इंद्रजीत की इज्जत थोड़ी बहुत है है कब है? उसे तो तो राक्षस बताते नहीं, नहीं रावण के लड़के इंदर को, को तो अच्छा मानते हैं कि वो जिसने लक्ष्मण को हरा दिया शेष नाग की ताकत रखने वाले व्यक्ति को हरा दिया तो क्या अच्छा। कागजों में प्रचार कहा करते हैं हमने रामायण में देखा था रामायण में तो है मुझे भी पता नहीं उसे राक्षस क्यों कहते हैं फिर रावण को क्यों जिसका बच्चा इंद्र को जीत ले ज्ञान हाँ। चर्चा में लड़ाई में नहीं ज्ञान चर्चा में उस बाप चार वेदों का कहता हो उसकी निंदा क्यों है अच्छा वो लड़ाई ज्ञान की थी वो ज्ञान की लड़ाई, लड़ाई नहीं थी ना ना बिल्कुल ना, भी नहीं वो तीर तलवार तक ले अच्छा ज्ञान में हार गए तीर तलवार तक ले आए उसके प्रोटेस्ट किया सीता ने विचारधारा नहीं मिली वो छोड़ के चली गई राजधानी को मैं नहीं यहाँ वो वाल्मीकि के पास चली गई विचारधारा वाल्मीकि की, की थी इधर तो राजन का हो गया इधर तो कोई रहा नहीं, नहीं। उधर सिर्फ वाल्मीकि रह ये इनका पहाड़ तक इनका राज था मध्य प्रदेश में आ, में इनका राज हो गया अमृतसर हाँ, में हाँ वाल्मीकि जी यहाँ आ गए फिर ये रात एक पश्चिम दिशा रह गई इधर से ही मुसलमान आए हैं इस दिशा में वो था इधर से ही वेद आए हैं इस दिशा में वो ब्राह्मण थे कश्मीर के दोनों में गुरु पे आए थे वो कृपा राम भी वही उसी दिशा का है पश्चिम दिशा का जो ये है ज्ञान करैक्टर पूर्व से अच्छा है पश्चिम में ही है अंग्रेज हैं पश्चिम से ही मुसलमान आए हैं तो इनका ज्ञान प्रैक्टिकली इनसे अच्छा था तो लव कुछ नहीं रामचंद्र एंड कंपनी सबको हरा दिया हराया ना हराया तो बेचारा था ना उनका ज्ञान ऊपर थे कहाँ से? से आया वाल्मीकि ऋषि सीता से, से सीता से वाल्मीकि से वाल्मीकि विचारधारा का अंतर था तो ये बात क्यों मैं दुबकाई सत्य क्यों नहीं बताया लोगों को जब हाँ। मन को जीत ले वो इंद्र जीत है अच्छा इंद्र जीत का मतलब नाम इंद्रियों में जो काम करता है मन वो इंद्र है गुरबाणी इंद्र मन को मानती है अच्छा मन को जीत ले वो इंद्र जीत पंच दोख थे रहता नानक कोट मध्य कोई ऐसा प्रश्न जो काम क्रोध लोभ मोह नहीं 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 इनसे भी ऊपर है ये इंद्रियां नहीं है फिर ज्ञान इंद्रिय है पांचों अच्छा आँख से देखता है तो बकार कई किस्म के पैदा होते हैं तो गड़बड़ तो देखने में दृष्टि में तो इंद्रिय तो मन से देखते हैं दृष्टि को बदल दे दृष्टि बदल दे देखने की किस दृष्टि से हम किसे देखते हैं तो अगर इंद्रजीत ने इंद्रियां जीत ली थी फिर तो कोई विकार ही नहीं था उनमें फिर तो वो भी संत थे एक प्रकार से इंद्रजीत और क्या लेकिन तो राक्षस क्यों बता रहे हैं वो तो सवाल ये है ब्राह्मण हुए नेचर से है पंडित बता रहे हैं राक्षस ये हुए राक्षस वो है जो शारीरिक स्थल पर जीता है वो राक्षस है जो मानसिक पे चला गया मन पे चला गया मन को जीत लिया वो तो फिर ब्राह्मण से भी ऊपर है और इधर को जो ऋषि है ये क्या नाम है कौन ऋषि का वाल्मीकि नहीं नहीं नहीं, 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 नहीं। गौतम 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 ऋषि है हम्म गौत, गौतम गौतम ऋषि की वाइफ के जो वाइफ थी वाइफ नहीं उसकी माता थी माता थी सर वो इंद्र ने अपना ली हम्म गौतम की नारियां पसंद की थी इंद्र जी ने चंद्रबाहुचोला का कुल कुल गालया हम्म वो दागी थी ऋषियों की बात ले ली वे छोड़ दिया हम्म दागी हो गया बुखार आ गए इंद्र एक शराबी है सुरापान करते हैं सुरापान करता है शराब का नाम सुरा है देवताओं के पीने वाली चीज है ठीक है और मांसाहारी है गाय का मांस खाता है और स्मृति में लिखा है फिर ये इंदर इनका देवता है देवताओं का राजा है वो गौ मांस खाता है ये गौ माता कहते हैं ये सब क्या बकवास है इसे तो क्लियर करेंगे अपने धर्म को स्मृति में क्यों लिखा है या स्मृति को झूठा कहें उसकी होली जलाएं फाड़ के फेंकें इन्होंने वेद को और स्मृति को दोनों को मान रखा है वो भी ठीक है वो भी ठीक है तो अपने वेद तो चार थे ना एक वेद तो चार थे हमारे पास भारतीय संस्कृति में वेद एक ही है एक ही वेद है जैसे साम ज्ञान है चार प्रकार के ज्ञान है चार प्रकार के ज्ञान है वो चार अलग अलग कर दिए ब्रह्म ज्ञान अलग कर दिया ये कर्मकांड का भृगु वालों ने अलग कर अलग कर, दिया। आर, कर दिया आयुर्वेद का अलग कर दिया आयुर्वेद हो गया ठीक है एक ही एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोनॉमी हो अलग होगी वेदों पे आ रही दुनिया वैसे आपस जैसे एलोपैथी से हटके अब आयुर्वेद पे आ गए हैं आना पड़ेगा

दो की अगर कहूंगा मैं तो चार ही वेद आ जाएंगे उसमें मैं तीन वेद तो माया के हैं उनसे मेरा क्या लेना देना भृगु वालों का एक वेद है मेरा क्या लेना देना वो ज्योतिष पे है ज्योतिष वगैरह है एस्ट्रोलॉजी तो है वो हस्त रेखा है और है स्टार का ज्ञान है सूरज की दूरी है वो ये दूसरा है एक ये अपना आयुर्वेद आयुर्वेद एक ही है जंत्र मंत्र का वेद सिद्धियां सिद्धिया चार ही ज्ञान है तीन से मेरा कोई वास्ता नहीं एक वेद इसलिए वेद में एक मानता हूँ तीन बा... तो संसार बात करते हैं तीन वेद में संसार का ज्ञान है बापू जी एक वो भी बा... सही नहीं है एक बार आपने बात कही थी कि जो हार्ट अटैक का इलाज है हार्ट अटैक का इलाज एलोपैथी में नहीं है वेदों में है वो ओहो एलोपैथी का क्या मतलब इसमें आयुर्वेदिक में भी नहीं है शरीर का मतलब ही नहीं है हार्ट अटैक से शरीर को तो नुकसान पहुंचाता है वो स्पिरिचुअलिज्म की बात है ब्रेन अगर जब आदमी डरेगा डरता कौन है जो आत्मा चोरी कर रहा है कुछ कर रहा है गलत काम आत्मा काम जी भय कैसे लगती है आत्मा को तो उसकी बीमारी है ये मानसिक रोग है शरीर को शरीर रोग में तब्दील हो गया है शरीर पे इसका बुरा असर है लेकिन रोग मानसिक है अभी अभी वो हमारे वो, वो, वो क्या नाम है तेजपाल सिंह जी उनका फादर था वहाँ लुधियाना तो में दाखिल हुए मैंने कहा भाई तुम थोड़ा इन्हें कहो कि कन्फिडेंस कभी खो ना वो दाखिल थे ये कोरोना था नेगेटिव आ गया अच्छा मतलब सतासी साल की उम्र ना अठहत्तर साल की उम्र है उनकी डॉक्टर कह रहे थे कि बच मुश्किल है लेकिन मैंने कहा तुम तो मरोगे नहीं उसे विश्वास हो गया मुझे पता है वो मरने वाले नहीं डरे ना उनका टेस्ट है कि तुम डरते हो या नहीं डरते वो ब्राह्मण है ब्राह्मण है वो कृपा राम के जो आए थे ना गुरु नौमे के पास है। उस खानदान से है वो है इतने हैं वो हैं मजबूत अंदर से बोले निकल गए बाहर बोले मैं वो मैं तो पहले से ही डरता मैंने कहा वो बात सुना मेरे वाली सुनते रहे hmm. डॉक्टर बोले हम हैरान है कैसे निकल गए अब लंग्स में उसको है थोड़ा सांस लेने में कोई को डिफेक्ट लंग्स पे असर पड़ा hmm. कोरोना का थोड़ा सा वो कह रहे हो जाएगा ठीक तो ये मानसिक जो है हमारा चलता मन अच्छा। दिमाग सही है। वो हम वो कहते वो दिल छोड़ गया जी दिल, दिल छोड़ गया मौत पक्की फिर छोड़ गया मोहट पे काम करता था, थाने कहा छोड़ो परे अब बचना नहीं मैंने चलो फैसला खुद ही कर दिया मैं बचना का नहीं छोड़ो परे?